Friends, once again welcome on our YouTube channel. Today we will discuss the next topic of power electronics, that is uncontrolled half wave rectifier with RL load. In our previous lecture, we have discussed about uncontrolled half wave rectifier with resistive load, with capacitive load, with inductive load and also with RE load. Today we will discuss about the uncontrolled half wave rectifier with RL load. तो यहां पर एक resistance and एक inductor दोनों हमारे load में available होंगे. So before discussing about the half wave rectifier with RL load, what is rectifier? The process of conversion of alternating input voltage into the direct output voltage is known as rectification. So rectification is a process through which we can convert alternating input voltage into the direct output voltage. Means AC को DC में change करने के लिए जो process हम use करते हैं, that process is known as rectification. The device used to convert the AC power to DC power is known as rectifier. So rectification वो process है जिसके through हम AC को DC में change कर सकते हैं. और AC को DC में change करने के लिए जो device हम use करते हैं, that device is known as rectifier. A diode based rectifier provide the uncontrolled output voltage. अगर किसी रेक्टिफायर के अंदर आप डायोड यूज करोगे, मींस डायोड बेस्ड अगर रेक्टिफायर हमारे पास में है, तो उससे जो आउटपुट वोल्टेज हमको मिलेगा वो अनकंट्रोल्ड होगा. सो अनकंट्रोल्ड सिंगल फेज हाफ वेव रेक्टिफायर मींस डायोड बेस्ड रेक्टिफायर हम यहां पर यूज कर रहे हैं. और क्योंकि केवल एक ही डायोड हम यूज कर रहे हैं, इसलिए जो आउटपुट वेव पैटर्न मिलेगा वो हमारा हाफ वेव होगा. इन दिस लेक्चर वी विल डिस्कस अबाउट अ रेक्टिफायर विथ आरएल लोड एंड ऑल्सो अ रेक्टिफायर विथ आरएल लोड एंड फ्रीव्हीलिंग डायोड. तो इन दोनों टॉपिक को हमको यहां पर डिस्कस करना है. सो फर्स्ट ऑफ ऑल रेक्टिफायर विथ आर एल लोड मीन्स अ रेजिस्टेंस एंड एन इंडक्टर आर कनेक्टेड इन लोड. सो वन पल्स अनकंट्रोल्ड रेक्टिफायर हम यहां पर ले रहे हैं, तो एक डायोड हमने यहां पर लगाया है एंड लोड के अंदर एक रेजिस्टेंस एंड एक इंडक्टर दोनों सीरीज में लगे हुए हैं. और यहां पर हमारे पास में एसी पावर सप्लाई है. तो लोड के अंदर एक रेजिस्टर आर, एक इंडक्टर एल है. रेजिस्टेंस के अक्रॉस वोल्टेज वी आर, इंडक्टर के अक्रॉस वोल्टेज वी एल है. एंड आउटपुट में जो टोटल वोल्टेज मिल रही है, मींस लोड वोल्टेज या आउटपुट वोल्टेज, वो हमारा वी नॉट है. आउटपुट में जो करंट फ्लो हो रही है उसको हमने आई नॉट कहा है. और जो करंट डायोड में से फ्लो होती है या जो सोर्स करंट है वो हमारी आई एस है.
This is the wave pattern which we obtained by using this circuit. This is our source voltage. The Vs हमारा source voltage है. इस resistance के across जो voltage मिल रहा है वो हमारा Vr है. So Vr का pattern कुछ इस type से हमको मिलता है. And Vs minus Vr को हमने VL कहा है. Because according to Kirchhoff's law, Vs is equal to Vr plus VL. It means VL is equal to Vs minus Vr. तो ये जो shaded portion हमने दिखाया है, ये हमारा voltage across inductor या VL है. And VL is Vs minus Vr. This is the wave pattern of load current or output current. This is the wave pattern of load voltage and this is the voltage across this diode. Scaling ki baat karen, to ye hamara 0, then ye line pi aur ye hamara 2 pi hai. Aur yahan se yahan tak ka angle means ye angle hamara beta hai. Now we will discuss about the working of this circuit. Since in this circuit an inductance L is present in the load, so the current I naught flows continuous to load even after the source voltage become negative. यहां पर हमने एक इंडक्टर एंड एक रजिस्टर लोड में लगाया है, तो क्योंकि लोड में एक इंडक्टर अवेलेबल है तो the current I naught flows continuous to load even after the Vs become negative. तो Vs अगर हमारा नेगेटिव होता है तो उस केस में ये डायोड हमारा रिवर्स बायस हो जाता है. तो इस रिवर्स बायस के कारण आउटपुट में हमको करंट नहीं मिलना चाहिए, पर क्योंकि यहां पर ये जो इंडक्टर है, ये इंडक्टर जो अपनी एनर्जी प्रोवाइड करता है, क्योंकि Vs जब पॉजिटिव था तो ये एनर्जी स्टोर करेगा और Vs जब नेगेटिव होगा तो इसने जो अपनी एनर्जी स्टोर की थी उस एनर्जी को ये रेजिस्टेंस को देना स्टार्ट करेगा. तो अगर Vs की वैल्यू हमारी नेगेटिव हो जाती है तो भी I नॉट की वैल्यू एकदम जीरो नहीं होती है, तो उसमें कुछ टाइम लगता है. तो यहां पर ओमेगा टी इक्वल्स टू पाई है, तो ओमेगा टी इक्वल्स टू पाई अगर आ जाता है तो Vs हमारा नेगेटिव होना स्टार्ट करता है, और ये नेगेटिव होना स्टार्ट करता है इसका मतलब ये रिवर्स बायस की कंडीशन में पहुंचने लगता है. तो यहां पर करंट जीरो होना चाहिए था, पर इस इंडक्टर के अवेलेबिलिटी के कारण करंट यहां पर सडन जीरो नहीं हो गई है, उसको कुछ टाइम लगता है जीरो होने में. तो ओमेगा टी इक्वल टू बीटा पर जाकर ये करंट हमारी जीरो होगी. द वेव शेप ऑफ वी आर एंड आई नॉट आर सेम. तो ये जो वी आर है, इस वी आर का जो वेव शेप है वो I नॉट के सेम है. वी आर एंड I नॉट का वेव शेप सेम है, बिकॉज वी आर इज इक्वल टू I नॉट आर. तो I नॉट का जो शेप होगा सेम टू सेम हमारा वी आर का भी शेप होगा. द इंडक्टर वोल्टेज इज वी एल इज इक्वल टू Vs minus
VR. This is from Kirchhoff's law. It is clear from diagram that the current I naught flows till the two areas A and B are equal. Area A means the energy stored in L, and area B means the energy released by inductor. तो inductor ने जितनी energy store की थी उतनी की उतनी energy अगर ये release कर देता है तब तक हमको output में current की value मिलेगी. So current I naught flows till the two areas A and B are equal. तो जब तक A एंड B एरिया की वैल्यू सेम होती है तब तक लोड करंट की वैल्यू हमको मिलेगी. द एवरेज वैल्यू ऑफ इंडक्टर वोल्टेज इज जीरो. सो इंडक्टर वोल्टेज की एवरेज वैल्यू हमारी जीरो है. दिस वॉज द वेव पैटर्न. Now, when I not equal to 0 at omega t equals to 0. So, omega t equals to 0, par I not hamara 0 hai. So, VL equal to 0, VR equal to 0, and VS appears as reverse bias across diode D. So omega t equal to 0 पर I naught 0 है. So VL equals to 0, VR equals to 0, and VS appears as reverse bias across diode D. तो diode D के across VS हमारा reverse bias की condition में होगा. तो omega t equal to 0, ये वाला हमारा पॉइंट है. अगर इससे थोड़ा भी पहले लें तो VS हमारा नेगेटिव होता है. तो VS हमारा रिवर्स बायस की कंडीशन में है. सो VL जीरो होगा, VR भी जीरो होगा. एट ओमेगा टी इक्वल्स टू बीटा वोल्टेज VD अक्रॉस डायोड बिकम्स जीरो टू Vm sin beta. So omega t equal to beta means इस पॉइंट की हम बात कर रहे हैं. तो इस पॉइंट पर जो Vd था वो हमारा यहां तक जीरो था. जैसे omega t equal to beta आ जाता है इसकी वैल्यू जीरो से इंक्रीज होकर Vm sin beta हो जाती है. Here beta is greater than pi, क्योंकि pi हमारा यहां तक है और हम इस duration तक बात कर रहे हैं. So beta is greater than pi. So at omega t equal to beta, the voltage across diode, that is Vd, becomes 0 to Vm sin beta. तो Vd की वैल्यू 0 से चेंज होकर हमारी Vm sin beta हो जाती है. Beta equal to gamma is conduction angle that of diode. This is beta and beta is equal to gamma and gamma is actually the conduction angle of diode. Now, the average value of output voltage. So, output हमको 0 से लेकर beta तक मिल रहा है. यह हमारा output voltage का wave pattern. So, 0 से लेकर beta तक आपको output voltage मिल रहा है. It means integral हमारा 0 से beta range में होगा.
और पूरे साइकिल की हम बात कर रहे हैं। सो आपको 2π से डिवाइड करना है, मीन्स एवरेज वैल्यू ऑफ आउटपुट वोल्टेज इज एक्चुअली 1/2π 0 to 2π Vm sin omega t d omega t, but the output voltage is we get from 0 to beta. So the limit of integration will be from 0 to beta. So 0 से 2 pi total cycle की हम बात कर रहे हैं, पर इस duration में करंट की वैल्यू या वोल्टेज की वैल्यू 0 है, इसलिए इस रेंज के अंदर अगर आउटपुट वोल्टेज का एवरेज निकालोगे तो भी वो 0 आएगा। तो इस रीजन को इंक्लूड करने की जरूरत नहीं है, हम केवल 0 से लेकर बीटा तक इंटीग्रेशन कर देते हैं। सो वी नॉट इज इक्वल टू 1/2π 0 टू बीटा Vm sin omega t d omega t. Now, the integration of sin omega t with respect to omega t will be minus cos omega t. So, Vm upon 2π minus cos omega t limit 0 to beta. So, पहले हम omega t की जगह 0 put करेंगे और फिर omega t की जगह हम beta put करेंगे। So, cos 0 हो जाएगा 1. So, the average value of output voltage will be Vm upon 2π 1 minus cos beta. Now, the average value of load current or the average value of output current. Average value of load current will be average value of load voltage divided by R and average value of load voltage, that is V naught, is equal to Vm upon 2π 1 minus cos beta. तो यहां पर V naught की जगह आप ये put करो, तो simply अगर इसको हम R से divide करें तो हमको I naught की वैल्यू मिल जाएगी। So I naught is equal to Vm upon 2π R 1 minus cos beta. On applying Kirchhoff voltage law during the conduction of diode, diode is conducting from 0 to beta. तो 0 से बीटा रेंज के अंदर जो हमको सर्किट दिया है, उस सर्किट के अंदर हम किरचॉफ वोल्टेज लॉ अप्लाई करते हैं। सो दिस इज द सर्किट डायग्राम ऑफ हाफ वेव रेक्टिफायर विथ आरएल लोड। इफ वी अप्लाई द किरचॉफ वोल्टेज लॉ इन दिस लूप, देन Vs is equal to Vr plus Vl. So Vr plus Vl is equal to Vs. Vr is equal to I naught R, because I naught current is flowing in output circuit. Vl is equal to L di by dt, and Vs is equal to Vm sin omega t. So I naught R plus L di naught by dt is equal to Vm sin omega t. By solving this equation, we can determine the value of instantaneous output current during 0 to beta. So, अगर हम इस equation को solve करें,
तो जीरो से बीटा रेंज के अंदर जो आउटपुट करंट की इंस्टेंटेनियस वैल्यू होगी वो हमको मिल जाएगी। अब इसका सॉल्यूशन निकालने के लिए एक बार हम इस पार्ट को जीरो कर देते हैं और सेकंड टाइम इस पार्ट को अगर हम यूज करें, इट मींस आई नॉट विल बी द सम ऑफ टू करंट। सो आई नॉट इज इक्वल टू आई एस प्लस आई टी। हियर आई एस इज द स्टेडी स्टेट कंपोनेंट ऑफ आई नॉट। तो जो आउटपुट करंट है आई नॉट, उसका स्टेडी स्टेट कंपोनेंट हमने नॉट कंसिडर किया है। एंड आई टी इज द ट्रांजिएंट कंपोनेंट ऑफ आई नॉट। आई नॉट का ट्रांजिएंट कंपोनेंट आई टी एंड स्टेडी स्टेट कंपोनेंट आई एस, एंड इन दोनों को अगर आप ऐड करते हो तो टोटल आउटपुट करंट की वैल्यू हमको मिल जाती है जो कि जीरो से बीटा रेंज के अंदर होगी। नाउ द स्टेडी स्टेट कंपोनेंट ऑफ आई नॉट इज वी एम अपॉन जेड साइन ओमेगा टी माइनस फाइव। हियर जेड इज द इंपेडेंस ऑफ द लोड। इट मीन्स जेड इज इक्वल टू रूट ऑफ आर स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर बिकॉज आर एंड एल आर इन सीरीज विच इज द पार्ट ऑफ लोड। सो द लोड इंपीडेंस विल बी रूट ऑफ आर स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर। हियर एक्स इज इंडक्टिव रिएक्टेंस। इंडक्टर हमारा एल है सो इंडक्टिव रिएक्टेंस हो जाएगा एक्स इज इक्वल टू ओमेगा एल। एंड फाई इज द एंगल बिटवीन वी एस एंड आई एस एंड फाई इज इक्वल टू टेन इनवर्स एक्स अपॉन आर और टेन इनवर्स ओमेगा एल अपॉन आर। Here phi is the angle by which current IS lags behind VS. So current IS VS से कितना पीछे है वो वैल्यू हमारी phi है। So phi is the angle by which the current IS lags behind VS. Now, to obtain the value of IT, means we want to find the value of transient component of I naught. So I naught ka jo transient component IT hai, uski value agar aapko nikalni hai, to force free equation humko use karni hogi. So equation hamari ye thi. फोर्स फ्री इक्वेशन का मतलब इस पार्ट को हम जीरो कर देते हैं। तो यह आ जाएगा आई नॉट आर प्लस एल डी आई नॉट अपॉन डी टी इज इक्वल टू जीरो। बट इन दिस केस आई नॉट इज एक्चुअली आई टी क्योंकि फोर्स फ्री इक्वेशन की हम बात कर रहे हैं। So I naught की जगह अगर आप IT यूज करते हो so IT R plus L DIT upon DT is equal to zero। अब इस इक्वेशन को सॉल्व करके हमको IT की वैल्यू निकालनी है। So DIT upon DL is equal to minus IT R upon L। एंड इस आई टी को आप इधर ले लो और इस डी टी को आप इधर ले लो। सो डी आई टी अपॉन आई टी इज इक्वल टू
minus r by l dt. Now, if we integrate this equation, then integration of 1 upon x is log x, and integration of 1 with respect to t will be t. So, the integration of this equation will be log I t is equal to minus r by l into t plus log a. Here, log a is the constant of integration. Log a हमारा constant of integration है. और यहां पर क्योंकि ये जो equation है इसमें कोई limit नहीं है, इसलिए हमने constant of integration log a लगाया है. Now, this will be log of exponential of minus r by l into t. So, log m plus log n अगर हम यहां पर यूज करते हैं, so ये हो जाएगा log a exponential minus r by l into t. So, log I t is equal to log a exponential minus r by l into t. Now, here we have log at base e, and this is also the log at base e. So, दोनों साइड में same log है. So, exponential लेकर इन दोनों को हम हटा सकते हैं. So, ये हो जाएगा I t is equal to a exponential minus r by l into t. So, the steady state component of I naught will be this one, and transient component of I naught is this one. So, I t हमको मिल गया है, I s भी हमको मिल गया है, and I naught हमारा था is plus it. So it की जगह ये वैल्यू यहां पर पुट करो, and is की जगह ये वाली वैल्यू आप यहां पर पुट करो. So the instantaneous value of output current during the period 0 to beta will be I naught is equal to vm upon z sin omega t minus phi plus a exponential minus r by l into t. अब हम क्या करते हैं, ये जो constant a है इसकी value हमको निकालनी है. So to find the value of a we use the condition at omega t equal to 0, means initial time की हम बात कर रहे हैं, और at t equals to 0. So omega t equal to 0 अगर है, then output current हमारा 0 था, जो कि हमने wave pattern के अंदर दिखाया था. So I naught की जगह आप 0 put कर दो, omega t की जगह भी आप 0 पुट करो, और ये हो जाएगा exponential 0, that is 1. So 0 is equal to vm upon z sin of minus phi, and sin of minus phi is minus sin phi. So this will be minus vm upon z sin phi, and ये value हमारी 1 हो गई है. So plus a. So 0 is equal to minus vm upon z sin phi plus a. So the value of constant a from this equation will be a equal to vm upon z sin phi. So a की value हमको ये मिल गई है. अब हम क्या करते हैं, इस a को यहां पर पुट करते हैं. तो जैसे ही इस a की जगह vm upon z sin phi रखोगे,
तो इस पूरी इक्वेशन में से वी एम अपॉन जेड कॉमन आ जाएगा। सो आई नॉट इज इक्वल टू वी एम अपॉन जेड, यहां पर बचेगा साइन ओमेगा टी माइनस फाइव और यहां पर साइन फाइव एक्सपोनेंशियल माइनस आर अपॉन एल इंटू टी। सो दिस विल बी द वैल्यू ऑफ इंस्टेंटेनियस वैल्यू ऑफ लोड करंट ड्यूरिंग द पीरियड 0 टू बीटा। सो 0 से बीटा रेंज के अंदर I नॉट की वैल्यू हमको इस इक्वेशन से मिलेगी। ये हमारा ग्राफ था। अब अगर ओमेगा टी की वैल्यू बीटा से ज्यादा हो जाती है तो क्या होगा? When ओमेगा टी इक्वल टू बीटा देन लोड करंट I नॉट इज इक्वल टू जीरो, जो यहां से भी क्लियर हमने किया है। सो लोड करंट का ग्राफ हमारा ये है। सो जैसे ही ओमेगा टी इक्वल टू बीटा हो जाता है आई नॉट हमारा जीरो हो जाएगा और इक्वेशन हमने आई नॉट की ये निकाली थी। तो इसके अंदर ओमेगा टी को आप बीटा रखो एंड आई नॉट को आप जीरो रखो तो ये हो जाएगा 0 इज इक्वल टू वी एम साइन बीटा माइनस फाइव प्लस साइन फाइव एक्सपोनेंशियल माइनस आर अपॉन एल इंटू टी और इस वी एम बाई जेड को 0 के नीचे ट्रांसफर कर देते हैं। तो ये इक्वेशन हो जाएगा साइन बीटा माइनस फाइव प्लस साइन फाइव एक्सपोनेंशियल माइनस R upon L into T is equal to 0 and by solving this equation we can find the extinction angle beta. So the solution of this equation provides the extinction angle beta. Now, rectifier with RL load and freewheeling diode. So, uncontrolled half wave rectifier हम use कर रहे हैं and load के अंदर यहां पर एक resistance, एक inductor and साथ में इसके across एक freewheeling diode FD हमने लगाया है। So, RL load with freewheeling diode. अब जैसे ही आपने यहां पर freewheeling diode लगाया है तो क्या होगा? The performance of single phase half wave rectifier or one pulse diode rectifier with RL load जो अभी हमने लिया था can be improved by connecting a freewheel diode across the load. So अगर ये डायोड नहीं है उस केस में जो सिंगल फेज हाफ वेव रेक्टिफायर या वन पल्स डायोड रेक्टिफायर का जो लोड परफॉर्मेंस था मींस लोड करंट जो हमको मिल रही थी या लोड वोल्टेज हमको मिल रही थी उसका जो परफॉर्मेंस था उस परफॉर्मेंस के कंपैरिजन में यहां पर परफॉर्मेंस इंप्रूव हो जाएगा क्योंकि यहां पर हमने फ्री व्हीलिंग डायोड एफ डी भी लगाया है। So, the performance of single phase half wave rectifier or one pulse diode rectifier with RL load
can be improved by connecting a freewheel diode across the load. जब ये हमारा नेगेटिव हो जाएगा तो ये डायोड हमारा रिवर्स बायस की कंडीशन से फॉरवर्ड बायस की कंडीशन में आ जाएगा. मींस उस केस में जो एफडी है इसके अक्रॉस हमारी करंट आई एफडी फ्लो होगी. सो पॉजिटिव साइकिल में यहां से कोई करंट फ्लो नहीं होगी एंड नेगेटिव हाफ साइकिल में इस एफडी से भी करंट फ्लो होगी. दिस इज द वेव पैटर्न ऑफ वन पल्स डायोड रेक्टिफायर विथ आर एल लोड एंड अ फ्रीविलिंग डायोड. अब यहां से क्लियर है कि VL अब हमको यहां तक मिल रहा है, या करंट की बात करें तो करंट ज्यादा स्मूथ हो गई है इन कंपैरिजन टू व्हेन देयर इज नो फ्रीव्हील डायोड इन द सर्किट. सो VS हमारा ये रेजिस्टेंस के अक्रॉस वोल्टेज VR ये है एंड शेडेड पोर्शन रिप्रेजेंट्स द वैल्यू ऑफ VL. दिस इज द वेव पैटर्न ऑफ लोड वोल्टेज. हियर वी रिप्रेजेंट द लोड, हियर वी रिप्रेजेंट द वेव पैटर्न ऑफ लोड करंट एंड दिस इज the voltage across diode. This is the wave pattern of current which flows through the diode. तो diode में से जो current flow हो रही है वो हमारी IS है. So zero से लेके pi region के अंदर हमारा diode forward bias है, जबकि पाई से 2 पाई रेंज के अंदर डायोड हमारा रिवर्स बायस हो गया है, और पाई से बीटा रेंज के अंदर हमारा एफडी मींस फ्री व्हील डायोड वर्क कर रहा है. फॉर ओमेगा टी इक्वल टू 0 टू पाई V naught is equal to VS. जब ओमेगा टी हमारा 0 से पाई रेंज में है उस केस में आउटपुट वोल्टेज सोर्स वोल्टेज के इक्वल होगा. एट ओमेगा टी इक्वल टू पाई VS is 0, सो I naught बिकम 0, बट इंडक्टर L इज प्रेजेंट इन लोड. So the current will not be immediately zero. तो यहां पर करंट एकदम हमारी जीरो नहीं होगी, क्योंकि इंडक्टर ने जो एनर्जी स्टोर की थी पॉजिटिव हाफ साइकिल में वो एनर्जी अब रेजिस्टेंस को प्रोवाइड करेगा. सो एट ओमेगा टी इक्वल टू पाई द करंट विल नॉट इमीडिएटली जीरो, इट टेक्स सम टाइम टू बिकम जीरो. तो यहां पर करंट एकदम जीरो नहीं हो गया है, इसको कुछ टाइम लगता है जीरो होने में. जस्ट आफ्टर ओमेगा टी इक्वल टू पाई द वीएस टेंड्स टू रिवर्स बायस. ओमेगा टी इक्वल टू पाई पर वीएस हमारा जीरो हो गया था, और ओमेगा टी इक्वल टू पाई के जस्ट बाद में वीएस हमारा रिवर्स बायस में पहुंच जाता है. मींस वीएस की वैल्यू नेगेटिव होने लगती है. यहां पर ये साइकिल स्टार्ट होने वाला है एंड एफडी गेट्स रिवर्स बायस. तो ये जो रिवर्स बायस है, ये रिवर्स बायस
एफडी को मिलता है, मींस फ्री विलिंग डायोड को मिल रहा है। सो द लोड करंट आई नॉट इज इमीडिएटली ट्रांसफर्ड फ्रॉम डायोड टू एफडी। एफडी को रिवर्स बायस मिला, मींस ये हमारा फॉरवर्ड बायस हो गया है। तो जैसे ये फॉरवर्ड बायस हुआ है, डायोड ने करंट इस फ्री व्हीलिंग डायोड को ट्रांसफर कर दी है। तो फ्री व्हीलिंग डायोड को जैसे ही करंट मिलेगी, ये वाला पोर्शन हमको मिलने लगेगा, मींस आई नॉट इमीडिएटली जीरो नहीं होगा। सो आई नॉट इज इमीडिएटली ट्रांसफर्ड फ्रॉम डायोड टू फ्री व्हीलिंग डायोड बिकॉज VS टेंड्स टू रिवर्स बायस, क्योंकि VS रिवर्स बायस होने वाला है। अभी हमारा सर्किट था, जैसे रिवर्स बायस होने लगता है, ये हमारा पॉजिटिव और ये नेगेटिव। तो ये पॉजिटिव, इट मींस ये डायोड हमारा फॉरवर्ड बायस होने वाला है और ये रिवर्स बायस होने वाला है। तो इसमें से करंट फ्लो नहीं होगी और ये जो करंट आई नॉट है, ये इमीडिएटली इस डायोड को ट्रांसफर हो जाएगी। तो करंट हमारा इस पाथ में मूव करेगा। अब ये सर्किट डायग्राम था, ये हमने वेव पैटर्न लिया था। आफ्टर ओमेगा टी इक्वल टू पाई, डायोड करंट आई एस इज इक्वल टू जीरो, क्योंकि डायोड डी हमारा ओमेगा टी इक्वल टू पाई के बाद में रिवर्स बायस हो जाएगा, इसलिए इस डायोड में से करंट फ्लो नहीं होगी। सो डायोड करंट आई एस इज इक्वल टू जीरो एंड द डायोड इज सब्जेक्टेड टू रिवर्स बायस विथ पीक इनवर्स वोल्टेज इज इक्वल टू वी एम। तो डायोड का इस ड्यूरेशन में पीक इनवर्स वोल्टेज वी एम होगा। आफ्टर इट ओमेगा टी इक्वल टू पाई के बाद में द करंट फ्री व्हील्स थ्रू आर एल एंड एफ डी। सो ओमेगा टी इक्वल टू पाई के बाद में जो करंट हमारी है वो डायोड में से पास नहीं होगी, उस करंट का जो पाथ होगा वो रेजिस्टेंस, इंडक्टर एंड फ्री व्हीलिंग डायोड होगा। तो उसका जो पाथ है वो हमारा ये होगा, आर, आर से एल, एल से एफ डी एंड देन अगेन आर। दिस टाइम एनर्जी स्टोर्ड इन इंडक्टर डिसिपेट्स थ्रू रेजिस्टेंस। तो फॉरवर्ड बायस में इंडक्टर ने जो एनर्जी स्टोर की थी वो रिवर्स बायस में वो डिसिपेट करेगा, तो अपनी जो एनर्जी स्टोर की है वो रेजिस्टेंस को प्रोवाइड करेगा। सो ये जो एनर्जी स्टोर किया है उसमें, ये एनर्जी इसको प्रोवाइड करेगा। व्हेन एनर्जी स्टोर्ड इन इंडक्टर इज इक्वल टू एनर्जी डिसिपेटेड इन रजिस्टर द करंट फॉल्स टू जीरो एट ओमेगा टी इक्वल टू बीटा। जब एल में जो एनर्जी स्टोर हुई है उसकी वैल्यू, इंडक्टर जो एनर्जी रेजिस्टेंस के थ्रू डिसिपेट कर रहा है उसके इक्वल हो जाएगी, उस केस में करंट की वैल्यू जीरो हो जाएगी। तो करंट फॉल्स टू जीरो, और ये कंडीशन हमको कब मिलती है, व्हेन ओमेगा टी इज इक्वल टू बीटा एंड दिस इज लेस देन टू पाई। सो टू पाई से पहले ही करंट हमारा जीरो हो जाता है। The fall of current depends on the value of resistor and inductor.
तो करंट किस स्पीड से डीके होता है और कब जाके जीरो हो जाता है, वो सारा हमारा आर एंड एल इनकी वैल्यूज पर डिपेंड करता है. इफ इट डज नॉट फॉल टू जीरो इवन व्हेन ओमेगा टी इक्वल टू 2 पाई, देन द करंट इज नोन एज कंटिन्यूस करंट. फर्स्ट हाफ साइकिल हमारा 0 से पाई, सेकेंड हाफ साइकिल पाई टू 2 पाई, तो ये साइकिल हमारा कंप्लीट हो जाएगा और वापस हमारा पॉजिटिव हाफ साइकिल मिलेगा. अब ये कह रहा है कि अगर करंट की वैल्यू ओमेगा टी इक्वल टू 2 पाई आ जाने पर भी घटकर 0 नहीं होती है, मींस आउटपुट में करंट पूरी साइकिल में मिलती है, तो इस केस में करंट को हम कंटिन्यूस करंट कहते हैं. बट डायग्राम हमारा ये था, 2 पाई आने से पहले ही करंट की वैल्यू हमारी 0 हो गई है. इट मींस यहां पर करंट हमारी डिसकंटिन्यूस है. बट हियर द वैल्यू ऑफ लोड करंट फॉल्स टू 0 बिफोर ओमेगा टी इक्वल टू 2 पाई, सो इट इज डिसकंटिन्यूस करंट. अब I नॉट का वेव पैटर्न अगर हम देखें तो ओमेगा टी इक्वल टू 2 पाई यहां पर है, तो 2 पाई से पहले ही I नॉट की वैल्यू हमारी 0 हो गई है, सो दिस करंट इज एक्चुअली डिसकंटिन्यूस करंट नॉट कंटिन्यूस करंट. तो ये करंट हमारी डिसकंटिन्यूस करंट होगी. नाउ इफेक्ट ऑफ यूजिंग फ्रीव्हीलिंग डायोड. तो सर्किट में जो हमने फ्री व्हील डायोड लगाया है उससे आर एल लोड वाले हाफ वेव रेक्टिफायर पर क्या इफेक्ट पड़ेगा, अगर वो हम लें देन एफडी प्रिवेंट्स द आउटपुट वोल्टेज फ्रॉम बिकमिंग नेगेटिव. फ्री व्हीलिंग डायोड जो है आउटपुट वोल्टेज को नेगेटिव होने से रोकता है. एज द एनर्जी स्टोर्ड इन एल इज ट्रांसफर्ड टू रेजिस्टेंस थ्रू फ्री व्हीलिंग डायोड द सिस्टम एफिशिएंसी इज इंप्रूव्ड. सो एल ने जो अपनी एनर्जी स्टोर की थी अगर वो एनर्जी रेजिस्टेंस को फ्री व्हील डायोड के थ्रू ट्रांसफर करता है तो जो हमारा सिंगल पल्स अनकंट्रोल्ड वेव रेक्टिफायर है उसकी एफिशिएंसी इंप्रूव हो जाती है. सिंस द आउटपुट करंट वेवफॉर्म इज मोर स्मूथ देयरफॉर द लोड परफॉर्मेंस इज इंप्रूव्ड. फ्री व्हील डायोड को लोड के अक्रॉस लगाने पर आउटपुट करंट वेवफॉर्म या लोड करंट वेवफॉर्म हमारा ज्यादा स्मूथ है. सो द लोड परफॉर्मेंस इज इंप्रूव्ड. नाउ द एवरेज वैल्यू ऑफ आउटपुट वोल्टेज. आउटपुट वोल्टेज की एवरेज वैल्यू अगर हम लें तो ये होगा 1/2π 0 to π वी एम साइन ओमेगा टी डी ओमेगा टी, क्योंकि 0 से π रेंज के अंदर ही हमको आउटपुट वोल्टेज मिल रहा था. एंड साइन ओमेगा टी का इंटीग्रेशन माइनस कॉस ओमेगा टी, पहले ओमेगा टी की जगह आप 0 यूज करो जिससे ये नेगेटिव हमारा यूज हो जाएगा, एंड देन ओमेगा टी की जगह पाई यूज करो. सो ये होगा वी नॉट इज इक्वल टू वी एम अपॉन 2π 1 माइनस कॉस पाई, एंड कॉस पाई
is negative 1 and minus of minus 1 will be plus 1. So this will be Vm upon 2 pi 1 plus 1. 1 plus 1 is 2. So ye 2 aur ye 2 cancel ho jayega. So the average value of load voltage will be Vm upon pi. Now, the average value of output current or load current. Load voltage humne Vm upon pi nikala hai. So I naught ho jayega. Average value of output voltage divided by R. And V naught is Vm upon pi. So I naught will be Vm upon pi R. So Vm upon pi is the average value of load voltage and Vm upon pi R is the average value of load current. So yahan par hum hamara session end karte hain. Is lecture mein humne uncontrolled half wave rectifier with RL load and uncontrolled half wave rectifier with RL load and freewheeling diode वो स्टडी किया है. सो गुड बाय.